आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी गाड़ी में से जो टाइमिंग चेन की आवाज़ आने लगती है तो उसको कैसे कम करें। ये जो स्क्रू आप देख रहे हैं यही वर्क करता है। जो टाइमिंग चेन के ऊपर प्रेशर डालने वाली जो टेपिट रहती है उसका ये स्क्रू रहता है। इसको आप टाइट करेंगे तो ये जो टेपिट रहती है वो स्प्रिंग लगी रहती है, उसको वो अंदर प्रेस करेगी। तो सबसे पहले मैं आपको इसका पूरा फंक्शन सिखा देता हूँ कि ये कैसे काम करती है। तो उसके लिए इसको खोल के मैं आपको पूरा डेमो बताऊंगा कि ये कैसे काम करती है और आप इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आप साइड पैनल खोल लेता हूँ। उसके बाद ये आप देख सकते हैं कि ये जो दो स्क्रू लगे हुए हैं तो इनको भी खोलना पड़ेगा। मैं आपको पूरा फंक्शन बता रहा हूँ। तो ये 9 नंबर पाना से अपन इसको खोल लेंगे। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो भी लोग कमेंट कर रहे हैं कि टाइमिंग चेन की प्रॉब्लम आ रही है उसको रिपेयर करने के, तो इससे ये फिक्स हो जाएगा। और आपको भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बताएं, उसके लिए मैं वीडियो बहुत जल्दी प्रिपेयर कर दूंगा। ये आप देख सकते हैं कि ये दो स्क्रू अपन ने खोल लिए हैं। अब अपन इसको निकालेंगे इसमें से। ये देखिए ढीला हो गया। अब मैं आपको निकाल के इसका पूरा सिस्टम बताऊंगा कि ये किस तरीके से वर्क करता है और आप इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इसके अंदर से ये पिपेट निकाल ली है जो टाइमिंग चेन पे प्रेशर बनाता है। ये जो रहता है इसमें स्प्रिंग लगी रहती है और ये टाइमिंग चेन पे प्रेशर बनाता है। आप इसको इस स्क्रू को कसेंगे तो ये टाइमिंग चेन पे और प्रेशर बनाएगा। इसको लूज़ करेंगे तो यहाँ से ये टाइमिंग चेन जो डली रहती है इंजन में ये इसी पर वर्क करता है। इस तरीके से इंजन के अंदर लगा रहता है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। और ये टाइमिंग चेन पे इस तरीके से प्रेशर बनाता है। ये इसके ऊपर जो एक स्क्रू रहता है ये वाला, इसको आप टाइट करेंगे तो ये जो है टाइमिंग चेन पर प्रेशर बनाएगी तो टाइमिंग चेन जो लूज़ है वो टाइट हो जाएगी। आप इसको मूव कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ये आप 10 नंबर पाना लगाएंगे तो ये हो जाएगा। हर बाइक में अलग अलग रहता है तो आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये जो इस निकली रहती है इसके अंदर भी रहती है, तो आप जैसे इसको स्क्रू को टाइट करेंगे तो ये निकल आएगा और टाइमिंग चेन पर प्रेशर बना देगा। इसकी एक लिमिट रहती है कि ये कितना निकल कर टाइमिंग चेन पर प्रेशर बना देता है। अगर आपकी टाइमिंग चेन फुल प्रेशर पे भी आवाज़ कर रही है तो आपको टाइमिंग चेन चेंज करवानी पड़ेगी। अब टाइमिंग चेन चेंज कैसे करें तो उसकी वीडियो मैं बहुत जल्द ला रहा हूँ। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो आपको हमारी वीडियो मिल सकेगी और उसमें हम आपको पूरा डेमो बताएंगे कि किस तरीके से टाइमिंग चेन चेंज करना है। और कोई प्रॉब्लम हो तब कमेंट में कर सकते हैं तो उसकी सॉल्यूशन भी हम आपको बता देंगे। नहीं तो आपको वीडियो के माध्यम से लाइव डेमो भी दे देंगे तो आप खुद कर सकते हैं देखकर। अब अपन इसको वापस लगा देंगे और बाइक का इंजन स्टार्ट करके इसको करेंगे कि कितना आपको टाइट करना है। तो स्टार्ट करके अपन उसके अकॉर्डिंग टाइट करेंगे कि चेन की आवाज़ आनी बंद हो जाए। तो इसीलिए अपन आप देख सकते हैं इसको अपन टाइट कर रहे हैं। इस तरीके से अपन टाइट कर रहे हैं इसको। उसके बाद अपन बाइक स्टार्ट करके देखते हैं कितनी आवाज़ आ रही है। तो आप इस स्क्रू को कसकर अपनी बाइक की टाइमिंग चेन को टाइट कर सकते हैं, उस पर प्रेशर बना सकते हैं कि वो आवाज़ ना करे। अब अपन स्टार्ट करके आप देख सकते हैं अपन ने स्टार्ट कर दी है बाइक। अब अपन आवाज़ सुन लें इसकी। इसमें टाइमिंग चेन की आवाज़ बिल्कुल ही नहीं आ रही है। ये जो प्रॉब्लम थी ये फिक्स हो गई है। तो इस तरीके से आप भी अपनी बाइक की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और आपको अगर कोई और भी प्रॉब्लम हो तो आप उसके बारे में कमेंट कर सकते हैं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हम इसी तरह आपके लिए नई नई वीडियो लाते रहेंगे।